सबवे सर्फर्स गेम का असली मकसद आज तक कोई समझ ही नहीं पाया। तुमने भी सबवे सर्फर्स तो खेला ही होगा, वो गेम जहां हम जैक को पुलिस से बचाकर ट्रेनों के ऊपर दौड़ाते हैं। इससे पहले अगर तुमने भी सबवे सर्फर्स खेला है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब फटाफट से कर देना, और जिन्होंने टेंपल रन खेला है ये वाला इमोजी जरूर से टाइप करना। देखते हैं कौन सबसे ज्यादा ताकतवर है। लेकिन क्या तुम जानते हो कि सबवे सर्फर्स का पूरा कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा डार्क है। 2012 में बनाया गया ये गेम एक ग्राफिटी आर्टिस्ट की कहानी है जो कि असल जिंदगी में भी ट्रेनों पर स्प्रे पेंट करता था और एक दिन उसी चक्कर में पकड़ा गया। इसीलिए गेम में हमेशा एक पुलिस और उसका कुत्ता हमेशा पीछा करते रहते हैं।